श्वेता, वेलकम बैक दिस चैनल। कैसे हैं आप सभी लोग। और आज मैं लेकर आई हूँ बब्बू मान जी का एक सॉन्ग जो आई थिंक 3 हफ्ते पहले आ चुका है। मान जी के सॉन्ग्स पे मैं लेट होने की ना कोशिश करती हूँ, क्योंकि मैंने ज़्यादातर जो मेरे रिएक्शन वीडियोज़ हैं बब्बू मान जी के ही सॉन्ग्स हैं। ही इज़ माई फेवरेट सिंगर, ये मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं। इनका एक गाना आया है इश्कपुरा वेरिएशन फर्स्ट, क्या और भी मतलब इसके वेरिएशन आने वाले हैं, डोंट नो। साउंड ऑफ 70s, ओके, साउंड ऑफ 70s से क्या है इसका मतलब, वो गाना सुनने के बाद ही हमें मालूम पड़ेगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और वीडियो को बिना लाइक करे हुए आपको नहीं जाना है। और आप मेरे वीडियो को, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगें तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो पर कमेंट करिएगा। और आप चाहते हैं मैं किसी वीडियो पर रिएक्शन दूँ तो आप वो मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मैं उसको डेफिनेटली फुलफिल करने की अपनी 100% कोशिश करूँगी। एंड अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना चाहते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। या ऑडियो है 70s। लॉकडाउन दे दिन नी बल्लिए ते पिंडे मेरा डेरा, आके देख कबूतर मेरे पाजा नखरो फेरा। मेरी सोचते मेरा कबूतर दोवें कट्ठे उड़दे, आजा दिखावा तैनू किदां वेजिटेबल गुड्डदे। राज महादे बाग दखावा रुखां नू लगण मखाने, आजा इश्कपुरे विच सुणिए मैं किस दीक दे गाने। ते किकरा लगियां ने आप बह के तुके पोरांगे, तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। जीरी हुण विकणों हट गई, दर्द नू बह के गुनागे। 4 खेत मक्की दे कर ले बह के कुकड़ियां पुनागे। कणक जीरी हुण विकणों हट गई, दर्द नू बह के गुनागे। 4 खेत मक्की दे कर ले बह के कुकड़ियां पुनागे। बदल में तू बिजली रल के गेत विच कोरांगे। तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आप बकरी बना के तोरांगे। शौक मेरे ने अथरे जट्टिए तर जाएगी तू लाके नी। जितन चखणों फोन हट गया मर जाएगी कुछ खा के नी। शौक मेरे ने अथरे जट्टिए तर जाएगी तू लाके नी। जितन चखणों फोन हट गया मर जाएगी
के नी तेरे ते मेरे हत्थां दियां बैठ के लीकां जोड़ांगे तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आपां बकरी बना के तोरांगे तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आपां बकरी बना के तोरांगे तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आपां बकरी बना के तोरांगे दारू वाले गीतां उत्ते लग गई पाबंदी नारे नी खुल पीने दी पी के मोटर ते मारूंगा ललकारे नी दारू वाले गीतां उत्ते लग गई पाबंदी नारे नी खुल पीने दी पी के मोटर ते मारूंगा ललकारे नी डरदे तितर बटेरे हमाना बैगे कंडियां मोड़ांगे तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आपां बकरी बना के तोरांगे तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आपां बकरी बना के तोरांगे तू अपना शेर लिया जट्टिए नी आपां बकरी बना के तोरांगे ओके गाना एज़ यूजुअल बब्बू मान जी के जो सॉन्ग्स में जो म्यूज़िक होता है मतलब उसको अगर आप सुनेंगे तो आपको जज करने की ज़रूरत नहीं है कि ये गाना किसने लिखा है, म्यूज़िक किसने दिया, वो अलग ही मालूम पड़ जाता है कि जो बब्बू मान जी का सॉन्ग है। और गाना जहाँ तक मैं सच बताऊँ मुझे लिरिक्स इतने क्लियरली समझ में नहीं आए हैं और मैं जहाँ तक है इसमें जो किसान है और जो किसान का मुद्दा है उस चीज़ को लेके शायद ये गाना मुझे लगा कि मेरे विचार मैं जो कबूतर है उसको जो दाना डालता हूँ वो कबूतर और मेरे विचार दोनों एक से हैं। इस तरीके से मुझे जो थोड़ा थोड़ा समझ में आया है ये किसान का जो आंदोलन है उससे मे बी रिलेटेड हो सकता है बट आई एम नॉट श्योर क्योंकि मुझे सारे लिरिक्स नहीं समझ में आए हैं क्लियरली। और सबसे ज़्यादा मुझे इसमें जो अच्छा लगा है वो है म्यूज़िक, बब्बू मान जी की म्यूज़िक और जो प्रेजेंट करने का तरीका होता है चीज़ों को बहुत शांत स्वभाव से होता है, इसलिए वो चीज़ें मुझे काफ़ी कनेक्ट करती हैं। और मुझे इसी वजह से बब्बू मान जी के काफ़ी सॉन्ग्स वो रोमांटिक सॉन्ग्स हो या फिर उन्होंने पार्टी सॉन्ग करे हों या फिर वो किसी भी चीज़ को मुद्दे को लेके सॉन्ग पे अगर बात करना चाहते हैं तो उसको वो बहुत शांत तरीके से एक लाइन में बोल जाते हैं और इंसान को मालूम भी नहीं पड़ता है कि कब वो अपनी पूरी बात कह गए। तो कुल मिला के गाना काफ़ी अच्छा था और मुझे थोड़ा बहुत समझ में नहीं आया तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा मेन जो इस गाने का पॉइंट है वो क्या है, क्या मैं सही हूँ, मुझे किसान आंदोलन के ऊपर ही है, ये चीज़ आप प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। और अगर मेरा रिएक्शन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट्स करिएगा और मेरे चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करिएगा। मुझे आप लोगों के सपोर्ट की काफ़ी ज़रूरत है। तो इसी के साथ मिलते हैं हम नेक्स्ट रिएक्शन में, तब तक के लिए बाय।